हेलो गाइस, वेलकम टू द सास फैमिली ब्लॉग। तो हम लोग आए सीरो प्रैक्टिक के लिए। तो क्या होता है आप लोग को दिखाएंगे। मतलब मुझे मालूम नहीं था, मैंने यूट्यूब पे देखा और फिर मैं कांटेक्ट करके आया हूँ। फेमस हो गए, अभी जाके वहाँ पे बताएंगे। ये क्यों नहीं आ रही ब्लॉग में। तो हम लोग जा रहे हैं और देखो कितनी अच्छी सोसाइटी है। ये डैडी कराने के लिए जा रहे हैं। हम लोग नहीं, मेरे डैडी कराने के लिए जा रहे हैं, हम लोग नहीं। यस, चलने हो सीढ़ी चढ़ने के लिए और ये बैक पेन, ये चढ़ता और ये बैक पेन होता है। वो आया हूँ मैं अपना इलाज करने। ये सर के पास हड्डियाँ तोड़ा दे लाए हम लोग। कैसा करेंगे मेरा जान सब कुछ आपको कहाँ पे खाली यही बस सिर्फ नहीं है। हाँ, और कभी कभी सोने के टाइम ये छोड़ सकता मेन उनका पैर का ही प्रॉब्लम ये है। डॉक्टर ने मेरे को MRI करने बोला था, तो मैं किया नहीं, लेकिन मैं चलिए हमारे से पता चलता है और क्या दिक्कत है कौन कुछ नहीं। एक्सेस हमें सिर्फ स्क्रीन मिलती है कि क्या प्रॉब्लम है, हमारे से और डिटेल में पता चलता है कि एग्जैक्ट कार्टिलेज प्रॉब्लम है क्या प्रॉब्लम यहाँ गर्दन होता है आपको, हेडेक्स होता है ये एरिया कुछ भी मेरे को प्रॉब्लम नहीं है लेग के अलावा। सिर्फ लेग के अलावा। वो भी सीढ़ी चढ़ने और उतरने में प्रॉब्लम होता है, अच्छा नहीं हो पाता है पकड़ के चढ़ना चढ़ना एवरी टाइम एवरी टाइम। ये मीन्स अभी हो रहा है, 1 महीना हो गया ना। 1 महीना एक मिनट मीन्स मैं ड्रिंक करता था पहले, फिर मैंने अचानक छोड़ दिया। नहीं बोलती पहले देखते तुम्हारा टूटा फूटा कुछ फ्रैक्चर है। सबको ही एडवाइजेबल, सबको ही जरूरी है क्योंकि बोन्स के बीच में जो कार्टिलेज होता है ना, जो जेल होता है, उसके अंदर गैस फॉर्म हो जाता है, नाइट्रोजन गैस के बबल्स, जैसे हम एसिडिटी होती है तो बबल्स जब फॉर्म होता है ना, जब हम मूवमेंट ना रेस्ट्रिक्ट होता है तो उस हिसाब से आपका रेंज ऑफ मोशन कम होता है, ब्लड सप्लाई भी थोड़ी रुकती है क्योंकि हड्डी जब अपने जगह से खसकती है तो नर्व कंप्रेस होता है। जब ब्लड सप्लाई मसल्स में कम जाती है तो मसल थोड़ा स्टिफ हो जाता है, जैसे इनको नेक में प्रॉब्लम हो रहा है यहाँ पे साइड पे, तो इसकी वजह से सर्वाइकल की वजह से अब इनका पेन यहाँ पहुँचा है क्योंकि धीरे धीरे पेन रेडिएट होगा एक कोई भी एक हाथ की तरफ या सर की तरफ, क्योंकि यहाँ से सब ब्लड जाता है ब्रेन की तरफ। अब जब दिमाग में ब्लड कम जाएगा तो एनी में आपको हेडेक होगा या फिर चक्कर आएगी। चक्कर एकदम थोड़ा लंबा स्टेज है जब बहुत टाइम तक इलाज नहीं करोगे। और ये कैसा पहले स्टार्टिंग सिग्नल है, पहले ये एरिया में आएगा क्योंकि यहाँ से ब्लड ये एरिया में आता है तो ये एरिया में ब्लड कम है तो यहाँ के मसल स्टिफ हो गए, फिर धीरे धीरे कोई भी हाथ में इरिटेट होगा, नमनेस होगा, मूंगी सा होगा। तो ये सब सर्वाइकल जब अलाइन करते हैं ना तो ब्लड फ्लो अच्छा रहता है बॉडी के अंदर, तो दिक्कत नहीं होती। एवरीडे जैसे आपने भी आपकी लाइफ में बहुत घर का काम किया होगा, बाहर का काम हाँ, किया इसको होगा, कमर में बहुत पेन होता है। तो वो सब ये बोन डिसअलाइनमेंट होता ही हर इंसान। वो जो नाम होता है बोल रहे हैं वो मेरे को ये है थोड़ा। मैं इसलिए सब कुछ पूछ रहा हूँ आपको। हाँ, नामने से आपको लोअर बैक और ये मेरे को इधर भी था, अभी वो चला लोअर गया। बैक में पेन है, नहीं उठने बैठने में कभी थोड़ा स्टिफ लगता नहीं, है? ये मैं सीढ़ी चढ़ता हूँ पकड़ के तो इधर वो पेन आपको नीम होता है। है, हाँ, इधर होता है होता है पेन, ना, इधर मैं इधर इसलिए बोल रहा हूँ, इसलिए पूछ रहा हूँ इधर से क्योंकि होता है वहाँ पेन। से ही होता है। हाँ। क्या होता है, खड़े होइए, ये जो लोअर बैक है ना यहाँ से साइड में से नीचे जाती है। अगर यहाँ का आपका बोन का डिसअलाइनमेंट अभी जैसे कैसे इनकी एज होगी, जैसे जो भी 35 40 की होगी, ठीक है। अब इतनी एज में उन्होंने कितना कुछ काम किया है, पढ़ाई किया है, खेल कूद किया है बचपन में, और फिर अभी काम करते बाइक चलाई है, गाड़ी चलाई है, बहुत कुछ है, तो यहाँ पे इतने साल का लोड जमा हो गया तो बोन जरा जगह से अपना पास आ जाता है, जो गैप होता है पास आता है। तो यहाँ कभी पेन होता है हाँ, ये एरिया में, यहाँ पे नहीं सब ये खाली ये कमर पे होता है बस। यहाँ वो कमर भी में। वो भी सीढ़ी चढ़ने के टाइम होता है, अच्छा, उतरने के टाइम। बाकी ऐसा मेरे को कभी पेन नहीं होता था ओके बॉडी में। ओके, खाली सोने में जो कंधे पे चमक पकड़ता है वो बस, अच्छा नेक और अच्छा।
सांस अंदर लीजिए, अंदर। हाँ छोड़िए, सांस अंदर लीजिए, पूरा छोड़िए, सांस अंदर लीजिए, छोड़िए, बॉडी लूज, हल्का छोड़ दीजिए, नहीं नहीं आप छोड़ दीजिए। हम्म? नहीं नहीं वाला। नहीं तोड़ने के लिए तो मैं भी बहुत ज़्यादा वेट दूंगा तो फिर क्या हो जाएगा, मसल पेन आ जाएगा। वो टूटने का नहीं रीज़न है क्योंकि मसल स्टिफ है। दूसरा एक रीज़न है कि गैस नहीं है। जो बोन्स के बीच में जहाँ पे फॉर्म हुआ है वहीं टूटेगा, जहाँ नहीं हुआ फॉर्म अच्छा वहाँ है नहीं ना, टूटेगा। मतलब मीन्स अच्छा भी है, यस अच्छा है, पर मेन क्या है, यहाँ के मसल स्टिफ है। उनको मसल्स को थोड़ा सॉफ्ट करना है। मसाज लेते हो, थोड़ा चालू करना चाहिए क्योंकि ये जब अभी तो कुछ नहीं है, अभी लाइक तुम फिट फील करो, जब 50s में जाओगे ना तो ये मसल और कड़क हो जाएगा, फिर नहीं ज़्यादा लेट पाएंगे, नहीं ज़्यादा खड़ा रह पाएंगे, नहीं ज़्यादा बैठ पाएंगे, ये पत्थर जैसा हो जाएगा। मसाज कराना पड़ेगा। ऐसे बहुत पेशेंट है मेरे पास, 45-50 की एज में ऐसे ही, यहाँ के 60 की एज में ऐसे मसल्स हो जाते हैं ना पत्थर की तरह खड़ा। फिर तो क्या मसाज, क्या मेरा कायरोप्रैक्टर भी इतना काम नहीं करता है। फिर जो 5-10 सेशन में ठीक होता है ना इंसान, फिर उसको 20-20 30-30 सेशन लगते हैं। तो क्या है ना, ये सब चीज़ ज़रूरी है। इसमें लाइक हम वैसे नहीं कर सकते कि लाइक मुझे तो कुछ नहीं है। मेरी भी सेम आदत थी पहले, मेरे को तो कुछ नहीं, अपने को ज़रूरत नहीं है, पर नहीं सबको ज़रूरत है हर मसल। क्योंकि अगर वर्कआउट कर रहे हो आप तो फिर अच्छी बात है, नहीं कर रहे हो, कुछ नहीं कर रहे हो, मसाज भी नहीं ले रहे हो, कुछ तो भी फिर नहीं कर। वो ज़रूरी है। अभी कुछ नहीं होगा, बाद में होगा। एकदम लूज, एक साइड टर्न हो जाइए। वैसे भी रिब्स ज़्यादा नहीं फूटता है किसी का, बहुत कम लोग को उस साइड पे। बॉडी हल्का, बॉडी एकदम सॉफ्ट। तो कैसा था? चलो सही था? अब फुटा? शुरू हुआ। पैर स्ट्रेट करिए, यहाँ से दिख रहा है आपको? क्योंकि इस पैर पे ज़्यादा वजन दे रहे हैं। हाँ, इस पे पेन है ना मेरे को। वो दो ही रीजन होते हैं, या तो तुमको पेन होगा तो तुम दूसरे पैर में वजन दोगे। ये इससे मैं ज़्यादा करता हूँ। हाँ, तो ये कंफर्ट जोन के लिए आप उस पैर में ज़्यादा वजन देते हो ताकि इसमें दर्द ना हो। एक नेचुरल हैबिट सबकी होती है, आपकी मेरी सबकी होती है। एक पैर तो उस पैर का जो यहाँ का गैप है ना वो थोड़ा कम हो जाता है, थोड़ा पास आ जाती है, उस वजह से थोड़ा हाइट छोटा हो जाता है। छोड़, एक उधर ही हल्का लूज, लूज, कुछ है जिंदा हो। आवाज देखने वो देख रही है। लूज, लूज रखिएगा, हल्का एकदम हल्का, एकदम आराम से। देना है कुछ? ये इधर साइड में आ रहा है।
और थोड़ा अभी आ रहा है। हाँ स्ट्रेच हुआ इसलिए। अभी कमर पे आ रहा है पेन हल्का। पेन आ रहा है ना कमर पे, हाँ। इसका मतलब आपके कमर के मसल्स इंजर्ड है, वीक है, इसलिए आपको कुछ लोअर बैक में आपको दिक्कत है। लोअर बैक नहीं की वजह ऐसा से कभी होता नहीं, वो खाली वो चल वो सीढ़ी नहीं, अब चढ़ने वो के खाली वो बाद- सीढ़ी का ही खाली बस पार्ट, यही बाकी नहीं होता मेरे को। सीढ़ी का ही पार्ट आपकी लाइफ में पेन का नहीं है, बहुत सारी चीज़ है, थोड़ा स्टिफ भी होता है, मतलब वहाँ पे प्रॉब्लम है। अभी जैसे मैंने आपको ये मतलब मैं किया, नोटिस किया नहीं कभी। देखो ये किया, तो आपको लोअर बैक में पेन आया दोनों पैर लिया होगा, तो क्यों दोनों हुआ? पैर क्या जब मतलब वो जो मसल्स है ना वो हेल्दी नहीं है। जब मसल के अंदर ब्लड कम जाता है, मसल स्टिफ होता है, तो उसकी स्ट्रेचेबिलिटी कम हो जाती है। तो जरा भी तुम, अभी जैसे मैं झुक रहा हूँ ये, तो इसलिए क्योंकि मेरे को बैक के मसल मेरे को झुकने दे रहे हैं, वो प्रॉपर हेल्दी है, तो मैं जितना झुकना उतना झुक सकता हूँ। जैसे वो थोड़े मसल स्टिफ हो गए ना, तो झुकना उसका कम, स्ट्रेचेबिलिटी कम हो जाएगी, तो कम झुकने देगा, तो पेन होगा। तो जैसे आपको लोअर बैक में आ रहा है, और उसी की वजह से आपको ये पैर में जो यहाँ पे थोड़ा बहुत भी आ रहा है ना, उसी की वजह से आ रहा है। नी का आपका इशू अलग है। कभी आप मार लगा था कुछ? वॉक करना चालू किया तो फिर सब पेन चल रहा है। फिर इसके क्लास जाना पड़ता है, डांस डांस क्लास जाती है, उधर सीढ़ी चढ़ना पड़ता है, तो फिर सब वो जब से चालू है। मैं पहले मतलब बिल्डिंग में रहता था, अभी मैंने रॉ हाउस लिया मिनी, उधर फर्स्ट फ्लोर पे था, तो सीढ़ी चढ़ के ऊपर जाना। जब से 1 मंथ हो गया, तो जब से हो गया। जैसे सीढ़ी वगैरह से ज्यादा वॉक भी नहीं, सीढ़ी भी नहीं, जैसे घर के पास गाड़ी से उतरे फिर लिफ्ट से चढ़े घर में, तो ऐसे था मेरा पहले लाइफ, मतलब 10 साल 12 साल ऐसे ही मैंने निकाले। और अभी ज्यादा नहीं, पर अभी तुमको ध्यान देना पड़ेगा। वॉक ये कुछ भी नहीं, खाली मतलब आप थोड़े गाड़ी बॉडी से उतरा, आपका, घर पे चले गए। आप अभी तक आपका केस इसलिए इतना बचा हुआ है क्योंकि वो वेट कम है। अगर आप थोड़े ओवर वेट होते हैं तो आपका केस और डैमेज होता है, 101%। लोअर बैक का जो प्रॉब्लम है ना, आपको जो ये एज में अभी तक कम आया है, ये और ज़्यादा होता है वेट के से। आपका वेट मेंटेन है, इसलिए आप ठीक हो। अभी आपको चीज़ ये चीज़ ध्यान रखनी पड़ेगी, जो चीज़ आपको थोड़ी बताऊँ एक्सरसाइज वगैरह, आपको थोड़ा फॉलो करना है। नी के रिलेटेड, नी में तो मैं आपको फिजियो ट्रीटमेंट दे दूंगा उससे, और वो पर वो ट्रीटमेंट आपको लगेगी बैक टू बैक, क्योंकि फिजियो ट्रीटमेंट ऐसी है, जो फिजियो की जो ट्रीटमेंट्स होती है ना, वो मसल्स पे ज़्यादा होती है। एंड जो बोन्स की भी ट्रीटमेंट होती है ना, वो कैसा होता है, एवरी अल्टरनेट डे या हफ्ते में 2-3 बार लेनी होती है। कायरोप्रैक्ट ट्रीटमेंट ऐसी है मेरी, जो बोन अलाइनमेंट की, वो 8-10 दिन 7-8 दिन तक इशू नहीं आता है, क्योंकि बोन को अलाइन करे तो वो बहुत बड़ा फैक्टर है। मसल की रिकवरी बहुत स्लो होती है। हड्डी को तो कैसा जगह पे ले आए तो वापस जगह से खसकने में उसको टाइम लगता है। ये कैसा है, मसल ऐसी चीज़ है, या फिर फिजियो की ट्रीटमेंट ऐसी चीज़ है जो बैक टू बैक करनी होती है। जब यहाँ पे आपको प्रॉब्लम है, नी पेन है, तो थोड़ी यहाँ पे आपको ट्रीटमेंट लगेगी, और थोड़ी एक्सरसाइज भी मैं आपको दूंगा, वो आपको फॉलो करना है, याद से आपको ध्यान रखना है इनकी एक्सरसाइज का। जो मैं टारगेट एक्सरसाइज ही दूंगा जो उनको दिक्कत है। वॉक करने लेके आते ना, थोड़ा चलेंगे, मैं अभी रोज आऊंगा, आते तो हम चलो चलो घर पे चलो। नहीं, अगर आपको पेन हो रहा है तो वॉक मत करिए, जितना हो सकता है उतना ही करिए। सुन ले। 10 नहीं, आपको क्योंकि क्या है कि यहाँ डैमेज है, अब ज़्यादा वॉक करके इसके ऊपर ज़्यादा स्ट्रेस बनाओगे तो फिर वो तो ऑब्वियस बात है रुकने वाला है। मतलब कैसा है कि नहीं, मैं जब डॉक्टर को दिखाया था हमारे घर, देखेंगे क्या है, तो बोले आपका एक घुटना उटना सब ओके। मैं बोला मुझे तो हमारे क्या करना है फिर? नहीं, बोले जड़ तो पता चले क्या हो रहा है, तो समझा ही नहीं वो डॉक्टर। कोई अच्छा, अच्छे नामचीन डॉक्टर है वो। हाँ, बंद करिए। बॉडी रिलैक्स। बहुत मजे आ रहे थे, भी करा ले। मैं तुम्हारे घर पे आके नहीं, कुछ अच्छा लग रहा नहीं, है, नहीं। रिलैक्स। इसका खाली जो झटका होता है ना 1 सेकंड का, वही, बाकी जो इसका जो फीलिंग है ना बहुत अच्छी होती है। क्योंकि क्या है काफी, और फीलिंग के साथ ये नहीं है नीचे दर्द, मेन आपको ब्लड फ्लो जो हेल्प करता है ना, बहुत सारी चीज़ में क्योर करेगा, पेन से लेकर सब कुछ। रिलैक्स रिलैक्स, हल्का रखिए। ओह, है क्या सही? तेरी भी तो कोई प्रॉब्लम नहीं लेके जा सकता। लूज रखिए। हो गया। हाँ, तो ठीक है। सारी टूटी ट्रैक्टर। अभी कपड़ों में पापड़ जैसे टूटता है ना। बांध के, तुमको अभी तो ऐसा लगा बच्चे लोग ने काट दिया। कभी कभी कोई कोई चीज़ नहीं फूटती है, सिर्फ स्क्रैच होता है, और कान में अक्सर बहुत लोग फूटता है, कहीं किसी का एक कान फूट भी जाता है।
लास्ट किसने खींचा था, मम्मी ने या टीचर ने? मुझे लगता है खींची भी नहीं होंगे टीचर। कौन खींचा था कार्ड? बचपन में टीचर ने नहीं खींची ना, इसलिए इधर खींचने लगे। सर उठाइए, छोड़। बॉडी एकदम हल्की रखिएगा, एकदम हल्की, एकदम हल्की। सांस लीजिए, छोड़िए, बस। लेट इट, लेट इट। जिंदा है ना? वो कुछ नहीं, खाली कान दुख रहा है। हाँ वो थोड़ा स्ट्रेच हुआ इसलिए वो बैठ जाएगा। कैसे लगी? हिम्मत करना जरा दे दी क्या। मम्मी कितने मजे ले रहे हैं। बाद में आऊंगी। या आए तो करा लेना। बैठ जाइए और करवट लेके एक साइड से। ऐसे ही उठते हो रोज? सुबह भी वहाँ पे घर पे ऐसे ही उठते हो? नहीं, आराम से मतलब आराम से थोड़ा अभी वो बेड पे से उठेगा तो ऐसा खाली है ना? करके उठेंगे। आराम से मतलब ऐसे सीधा उठ, मतलब इधर सो के उठता था, हाँ, आराम से उठता हूँ। करवट लेके उठने का एक साइड, नहीं तो लोअर बैक का इंजरी बढ़ेगा आपका। लेकिन मैं सोता तो एक साइड ही सोता था, ये उठते समय बस, मैं स्ट्रेट नहीं सोता उठने के हूँ। टाइम क्योंकि लेफ्ट साइड से उठना वैसे भी सुन्नत है, लेफ्ट साइड से उठना। लेफ्ट राइट साइड ही सोता हूँ मैं, ऐसे स्ट्रेट नहीं सोता। पैर नीचे रखिए। खड़े होइए, वो हाथ पीछे रखिए, दोनों फिंगर लॉक। अब आपको आगे जाइए। नहीं नहीं नहीं, झुकना नहीं है, झुकना नहीं है, सिर्फ आगे जाइए बस। पैर वहीं पे रखना, पीछे लीन होना है, ठीक है? पीछे नहीं आना, पैर यहीं रखना। तो क्या करूँ? कुछ नहीं करो, सिर्फ खाली मैं, खड़े रहो। हाँ बस जैसे मैं बोलूँ वैसे करो। लूज, छोड़िए। इधर तो का हंस ले। मेरे दुश्मन तो और मजे लेंगे और दुखना चाहिए। तो देखिए चल के गर्दन में कैसा लग रहा है, ओवरऑल कैसा लग रहा है? बॉडी वो कैसा नहीं हुआ अभी, वो ऐसा चल उठ के देख तो सही। हल्का है पेन, हल्का हुआ? हल्का है पेन खाली। नहीं तो मेरे को ऐसा खड़ा होना पड़ता था ना, तो ऐसा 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 होता था। मैंने आपको स्टार्टिंग में पूछा है, आपने बोला नहीं मुझे पेन नहीं होता। मैंने लेग बोला ना इधर, लोअर बैक में नहीं तो इधर नहीं होता पेन। क्या होता है? मतलब मेरे को इधर ऐसा उठने नहीं होता है, तो इधर होता है। देखो मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, ये जो लोअर बैक हमने खोला ना, इससे जो ब्लड खुलेगा ना तो पैर की तरफ ब्लड जाएगा, ब्लड पैर की तरफ जाएगा तो धीरे धीरे वो मसल रिपेयर होना शुरू होगा। अभी आपको जो यहाँ पे जो पेन आप बता रहे हो नी में, वो यहाँ पे हड्डी में पेन है या मसल्स में ऊपर है? वो मेरे को कुछ समझ में नहीं आता चलो था। एग्जैक्ट पेन करके बताओ, पॉइंट करो कहाँ पे पेन नहीं होता है, मतलब मुझे खड़े होने नहीं होता है, खड़े नहीं होता, ये सब नहीं था, ये सब दुखता है। और दादरे चढ़ते हो तभी? हाँ तब तो फिर ये नो, इधर इधर से इधर होता है, इधर इधर पेन होता है। लोअर बैक में होता है, यहाँ पे अभी यहाँ होता है हड्डी, पेन नहीं होता है, पता नहीं वो चढ़ने से मेरे को चढ़ने नहीं होता है, ऐसा कुछ है। भारी लगता है। हाँ ऐसा वाला, ऐसा लगता है कि अभी मैं खड़ा रह के
कर नहीं पाऊंगा, ऐसा होता है। ऐसा होता हाँ, फिर जब मैं जबरदस्ती करता हूँ पेन नहीं होता है, फिर जबरदस्ती करूंगा तो फिर इधर पेन होता है, है, उधर पेन होता है, इधर नहीं होता है। इधर नहीं होता है तो पेन। फिर ठीक है, आपको यहाँ के नी का इशू को तो फिर यहाँ का एमआरआई क्यों कराने बोला? ये इधर का बोला है पेन, पीछे का, बैक का। एमआरआई पीछे का बोला है। हाँ ठीक है, मतलब ये थोड़ा गर्दन आ गया है, थोड़ा पिछली नहीं ऐसे नहीं, मैं मेरे को करने दीजिए, आप छोड़ कर। ये हुआ नॉर्मल, ये उन्होंने छोड़ा हुआ है, ये हुआ नॉर्मल। जैसे ये गर्दन नॉर्मल है, एक थोड़ा गर्दन ऐसा हो जाता है, सर्वाइकल, इसको सर्वाइकल होता है, जो ज़्यादा स्क्रीन टाइम जिसका ज़्यादा होता है, इनको फ्यूचर में होगा, क्योंकि फ़ोन अखा दिन ऐसा रहता है, एडिटिंग रहता है, एडिटिंग होता है, बैठ बैठ के आपका काम। अच्छा, ये हाँ मेरे को ये वो, लेकिन मेरे हाथ पाँव पे नहीं है, लेकिन मैं मोबाइल छोड़ना उससे होता क्या है। होता है ना, जब गर्दन जब झुकती है ना तो हड्डी वो शेप ले लेती है। अब कैसे एक बार में करूंगा तो हड्डी वापस ऐसे नॉर्मल हो जाएगी, पर वापस उसको इतने साल से इतने महीनों से वो शेप में है, तो वापस उसको धीरे मैं तो वही मैं उनको बताता हूँ ना, मेरा कैसे मतलब बिजनेस, मेरा क्लोथिंग है, फिर मेरा थोड़ा सैलून वैलून का काम है, थोड़ा मेरा नेट पे काम चलता है, तो मैं मेरा ज़्यादा करके मोबाइल मैसेजिंग ये, मैं तो मेरा ऐसे ही रहता है दिन भर। ये मेरा मतलब 10 कम से कम 7-8 साल से मैं ऐसे ही हूँ, तो इसके वजह से मेरे को ऐसा है रहता है। बैक पोस्चर है, और मेरा वॉकिंग वीकिंग कुछ भी नहीं है। ये जो बैठे ना, ये आप भी जो बैठे हो, ये हिप पे बैठे, एक हिप पे बैठे तो एक हिप भी ऊपर नीचे होता है, वॉलेट रखता है जेंट्स लोग, तो यहाँ पे इतना मोटा होता है, तो जो हिप मोटा उसका तो अभी ये मेरा ये मैं अभी देखो, ये मेरा ना थोड़ा अंदर चला गया, ये बैठ बैठ के मेरा ये अंदर चला गया, ऐसा मेरे को लगता है। और फिर ऐसा बराबर खड़े रहूंगा तो फिर ये नॉर्मल। आपका पेट आगे से आपको लग रहा है वैसा कुछ? हाँ, वैसा होता तो पहले तो ऐसा करता और बराबर होता है। यहाँ पे देखो उल्टा, यहाँ पे दो जगह नेचुरल कर्वेचर होता है, एक नेक में और एक यहाँ पे। ये उनका लाइक देखा जाए तो डीप नहीं हुआ है, पर उल्टा थोड़ा कम हुआ है। यहाँ पे आप फील करोगे, यहाँ पे ना ये ऐसा होता है, ये ऐसा होता है, ये नेचुरल कर्वेचर जो सबको होता है, जैसे हम जन्म हुआ हमारा, बॉर्न हुआ। अब इनका आप चित्र आगे आप फील करके देखिए, आपको थोड़ा सा स्ट्रेट लगेगा, स्ट्रेट है। हाँ होना चाहिए ना स्ट्रेट, अब आपको स्ट्रेट लग रहा है, फील किया तो आपको लग रहा था ज्यादा हो गया, ज्यादा नहीं, ये ऐसा मैं कर सकता है, ये पेट दिख ऐसा पेट दिखता है ना, पेट कैसे एक्चुअली प्रेग्नेंट वुमन को भी होता है ये चीज। तो मुझे ऐसा लगता है कि बैठे बैठे वो ऐसा हो गया मेरा। उनकी हड्डी पीछे की स्ट्रेट हो गई ना, वो स्ट्रेट होने के ऐसा उनको वहां पे दिक्कत है, जिसको हड्डी अब भी क्या करेंगे अपन? ये सेशन हमें ये जैसे कि लोअर हमें कायरोप्रैक्टर सेशन हमें कुछ सेशन लेने पड़ेंगे, और एवरी वीक में एक बार होगा, 5 या 6 दिन में। अभी कैसे आप अपने आप को ऑब्जर्व करना, क्या आप जब घर जा रहे हो उसके बाद में ये ट्रीटमेंट के पहले रोज डे टू डे लाइफ में जाती जब आपको दिक्कत होती थी, स्टिफनेस होता था, पेन भी होता था, जो भी होता था, वो सब चीज़ अब हो रही है क्या, एंड अब होगी भी, 2-3 दिन शायद नहीं होगी, वापस होगी भी, तो इंटेंसिटी कितनी है? पहले जितना पेन हो रहा है, जैसे पहले मेरे को पेन हो रहा था 10 में से 8 होता था, बहुत नहीं मजा आती थी। अब मुझे भी हो रहा है 10 में से 5 हो रहा है, 7 हो रहा है, 6 हो रहा है, एक अंदाजा अपने आप ही आ जाएगा। जैसे मैं आपको ये हाथ में पकड़ा, मैं पूछूँ कि 10 में से कितना दुख रही है, या आप बोलोगे ये तो 1 है 2 है, और दबाऊंगा तो आप बोलोगे नहीं तो 5 है। हाँ समझिए, अभी मैं जैसे सीढ़ी चढ़ूंगा तो मुझे ऐसा ये पेन कितना हो रहा है, पहले कम था कि ज्यादा था? हाँ समझ गया। अगर नहीं हो रहा है तो यही अगर पेन उनको समझोगे 2 दिन में 3 दिन में आ गया ना, तो हमें 4-5 दिन में ही ट्रीटमेंट लेनी। अगर उनको 4 या 3-4 दिन में, तो यही सेम ट्रीटमेंट? हाँ यस, ये करते रहना पड़ेगा, हड्डी को लाइन करते रहना पड़ेगा, और 5-6 दिन में होगा ना तो हम 7-8 तो कितने टाइम में बराबर होगा ये? फिर भी ये अंदाजा ज़्यादा तो नहीं, पर 5 से 6 सेशन लगेंगे, हो जाएगा सही। पर आपको पोस्चर मतलब और एक्सरसाइज करना पड़ेगा। दूसरी चीज़ कि आपको क्या है ना, कि जो चीज़ बोलूँ वो चीज़ प्लीज़ फॉलो करना, एंड पोस्चर पे ध्यान देना। अभी ज़्यादा देर आपको ज़्यादा घंटे बैठना नहीं है, ज़्यादा घंटा खड़ा, कोई भी एक्टिविटी आपको 1-1.5 घंटे से ज़्यादा नहीं। तो मेरे को एक्सरसाइज बता देना क्या है। एक्सरसाइज तो आपको वैसे भी स्क्वाट्स ही करनी है, पैर ही स्ट्रॉन्ग करना है, तो स्क्वाट्स तो बस यही है, ये पैर ऐसा रहा, ऐसा पीछे कैसा बैठ के रखना है, ठीक है। ये आपको ये लेग को मसल्स को ट्रेन करना है, और आप जितना यूट्यूब पे डालोगे तो हाँ ये स्क्वाट्स, यहाँ से इसकी स्ट्रेंथ बढ़ेगी। तो पहले 2-3 दिन आपको यहाँ बहुत पेन होगा, बाथरूम जाने में भी तकलीफ होगी। ये मसल स्टार्टिंग में क्या होगा ना, कोई मसल चलेगा। अभी बाथरूम जाने में ऐसे भी हो रहा था, 1 महीने से हाजी मलंग गया था तो कितना पेन हो, ऐसे पकड़ पकड़ के चढ़ा था। कुछ नहीं होता तो झेल लूंगा। आप बस अभी काम करेगा, थोड़ा लेग एक्सरसाइज यूट्यूब पे भी डाल दीजिएगा, आपको 10 एक्सरसाइज और मिलेगी, उसमें कुछ थोड़ी एक्सरसाइज चालू करिए, ये मसल्स की स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए, पर ज़्यादा नहीं करना है। डिस्को जाके डांस ही करता फिर सही हो जाएगा, पहले जैसे जाता था सब सही हो जाएगा, तो वो चीज़ आपको थोड़ा करना है ना? वही ना, देख बोले वही करना है आपको। और दूसरा चीज़ अभी बोले ना वही करना है ना, डिस्को जाओ। अब दूसरा चीज़ क्या बताया, देखो आपको 1-1.5 घंटे से ज़्यादा बैठना नहीं, और 1 जैसे आप बैठे हो 1 घंटा हुआ,
खड़े हो जाओ, थोड़ा बॉडी को स्ट्रेच करो, 2-3 मिनट वॉक करो, फिर से बैठो, फिर खड़े हो जाओ। अभी ज़्यादा खड़े हो, जैसे जगह मिली बैठ जाओ। मतलब कोई भी चीज़ कंटिन्यू करनी है, मसल्स को वही नहीं रखना, उसको एक्टिव रखना है। उसको बैठना है, खड़ा होना है, बैठना है, खड़ा होना है, बॉडी को स्ट्रेच करते रहना। तो अभी आपको जो मैंने पोस्चर बताया वो पोस्चर आपको मेंटेन रखना है। ज़्यादा घंटा बैठना नहीं है, ज़्यादा घंटा खड़ा नहीं रहना है, ठीक है। आपको मूवमेंट एक्सरसाइज और आपने जो भी एक्सरसाइज आपको थोड़ी बताई है, फिलहाल स्क्वाट्स बताइए, वो आपको करनी है। एंड देन ये तो एंड अभी आपको ओवरऑल कैसा लग रहा है? तो रिलैक्स लग रहा है। रिलैक्स लग रहा पहले है? तो ऐसा पकड़ के उठना पड़ता है, उठ रहा हूँ। उठ रहा है? अच्छा, मतलब नहीं सच में ऐसा मेरे को उठना पड़ता है। अच्छा, अभी सही है, कंफर्टेबल हो गया नॉर्मल है, कूदना चालू हो गया, ठीक है। ये हुआ अभी देखेंगे इंशाल्लाह। अभी 4-5 दिन में वापस आते हैं। हाँ, आपको 3 से 4 दिन में या 5 दिन में थोड़ा रिवर्स हो गई है। एक्सरसाइज जो तो बोले फिर वो से करता हूँ। एक्सरसाइज करिए, तो जितना आप अपना पोस्चर को एक्सरसाइज का ध्यान रखोगे उतना ज़्यादा रिजल्ट आएगा और उतना जल्दी कम सेशंस में पूरी तरह से ठीक हो सकते हैं। ज़्यादा सेशंस हमें नहीं लगेंगे, ठीक है। थैंक्स, अच्छा फील कराने के लिए। और जो भी मेरे सब्सक्राइबर्स है, तो जिसको भी आना है तो इनका कांटेक्ट नंबर और जो भी इनका डिटेल है, आईडी मेंशन करूँगा, तो आप लोग इनसे कांटेक्ट करो। व्हाट्सएप नंबर है, मैसेज करो और मैं इनका लिंक डाल दूंगा। इनकी आईडी भी सब्सक्राइब करो जाके। इंस्टाग्राम पे भी है, हम यूट्यूब पे भी है। आपकी आईडी बता दूँ? यस, द काइंड ऑफ फिजियो कपल, ये जिसमें हम दोनों काम कर रहे हैं। मेरी वाइफ फिजियोथेरेपिस्ट है, मैं कायरोप्रैक्टर हूँ। हम दोनों मिलकर काम कर रहे हैं और एक काइंड ऑफ अवेयरनेस के लिए हमने शुरू किया है। जो छोटी छोटी प्रॉब्लम्स के लिए, छोटी छोटी तकलीफ के लोग खास करके ऑपरेशन करा रहे हैं, सर्जरी करा रहे हैं, जो हॉस्पिटल्स में लोगों को सजेस्ट करने में आ रहा है, वो हम कोशिश करते हैं कि हम बिना ऑपरेशन के हम ठीक करते हैं। जैसे नी रिप्लेसमेंट होता है, डिस्क बल्ज होता है, बैक की स्पाइन में हड्डियों में गैप बढ़ जाता है, गैप कम हो जाता है, नस कंप्रेस होता है, पैर पेन होता है, शोल्डर पेन होता है। ये सब जो बहुत सारी चीज़ें हैं बॉडी की, वो सब इसमें कवर होता है। बिना ट्रीटमेंट के और बिना मेडिसिन के हम ट्राई करते हैं ठीक करने का। एंड काफ़ी हमारे पेशेंट्स इसमें ठीक हुए हैं। तब हमें इंस्टाग्राम पे DM कर सकते हो, यूट्यूब पे कमेंट्स कर सकते हो, हमारा नंबर भी आपको दिया जाएगा, व्हाट्सएप कर सकते हो। तो हम लोग नंबर और सब आईडी डाल देंगे। और मेरे को डॉक्टर ने MRI करने बोला था, मैंने किया नहीं। वो तो आप लोग ने मेरे गए वाले ब्लॉग में देखा ही देगा। तो मैं इधर आके अभी रिलैक्स हो गया, तो उसे MRI करने की जरूरत नहीं पड़ी, जब मुझे खर्चा करने की जरूरत नहीं पड़ी। चलो फिर मिलते हैं, बाय बाय। तो निकल गए, अभी जा रहे हैं हम लोग घर पे। डैडी कैसा लगा? रिलैक्स। मम्मी को बोले, लेकिन मम्मी करा रहे नहीं है। ऐसा प्रॉब्लम रहेगा तो प्लीज। हाँ, तुम पहला कराओ। मैं अभी सेकंड सेशन रहेगा, तो मम्मी भी कराएंगे, फिर मम्मी का देखने का क्या रिएक्शन निकलता है। मम्मी तो ज़्यादा चिल्लाएंगे। क्या हम निकाल रखा। डैडी बोलते, बेबी बोले ना, जाके बोले सीखा नहीं। तो अभी मैं थोड़ा बहुत सीखा है इसका। तो पीठ की तोड़ने आती है, तो मैंने अभी जो जैसा उसने किया वैसा करूँगा। तो मैं उधर पैसे देने से अच्छा इसको मैं ले लिया कि इसकी हड्डी गाली से तुम ब्लॉग बनाना देखना, नहीं थोड़ा तो वैसे सेफ नहीं वो तुम किसी पर ट्राई करना, मेरे पे करने की जरूरत नहीं। एक बार ट्राई तो कर। नहीं मैं भी ऐसे चालू कर सकता हूँ घर पे बुला के। बेचारा आएंगे अच्छी पोजीशन में जाके पहले पहले आप मम्मी पे ट्राई करेंगे। मैंने एक जन है, उसका नाम नहीं लूंगा, उसको उसके ऊपर ट्राई करता हूँ। तो चलो फिर हम लोग वीडियो को यहीं एंड करते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को भी दबा देना। कैसी लगी वीडियो कमेंट में ज़रूर बताना। और अभी हम लोग जिधर गए थे, मैं उनकी इंस्टाग्राम और यूट्यूब लिंक डाल दूँगी। अगर आपको कराना है तो इंस्टाग्राम पे जाके उनको DM करो और यूट्यूब पे जाके उनको सब्सक्राइब भी करो और फॉलो भी करो। बाय।